नमस्कार, मैं हूं देवांजलि मोइत्रा। देश की राजधानी दिल्ली में आज सुबह मौसम ने अचानक करवट ली और झमाझम बारिश होने शुरू हो गई। पिछले कई दिनों से लोग उमस भरी गर्मी से परेशान थे, लेकिन जैसे ही सुबह की शुरुआत बारिश से हुई, चिपचिपी गर्मी खत्म हो गई। भारी बारिश के चलते जगह जगह जलभराव हो गया है। तस्वीरों में आप साफ देख सकते हैं कि कैसे सड़कें बारिश में डूब गई हैं। एक तरफ मूसलाधार बारिश है जो थमने का नाम नहीं ले रही, तो वहीं घरों से झांक झांक कर लोग बारिश खत्म होने का इंतजार कर रहे हैं। भारी बारिश के साथ साथ हवाएं इतनी तेज हैं कि अचानक अंधेरा होने से विजिबिलिटी कम हो गई, जिसके चलते 2 पहिया से लेकर 4 पहिया वाहन को सड़क किनारे रुकना पड़ा, तो कहीं लंबे जाम लग गए। केंद्रीय सचिवालय के आसपास कई सड़कों पर पानी भरने से जाम की स्थिति बन गई, जिसके चलते लोगों को खासी परेशानियों का सामना करना पड़ा। तो वहीं दूसरी तरफ लाल कुआं के पास सड़कें पानी से लबालब हो गई, जिसके चलते लोग लंबे जाम में फंस गए। साउथ दिल्ली के एम्स, मालवीय नगर, ग्रीन पार्क, हौज खास समेत कई इलाकों में पानी भर गया है। वहीं वेस्ट दिल्ली के पंजाबी बाग, उत्तम नगर, विकासपुरी और राजौरी गार्डन में भी हालात खराब हैं। तो ईस्ट दिल्ली का तो बुरा हाल है। लक्ष्मी नगर से लेकर कड़कड़डूमा की सड़कें बारिश से भर गई, जिसके चलते लोगों का घर से बाहर निकलना मुश्किल हो गया। या फिर यूं कहें कि भारी बारिश ने लोगों को अपने घर में कैद रहने पर मजबूर कर दिया है। फिलहाल मूसलाधार बारिश दिल्ली एनसीआर में मुसीबत बनी हुई है और सड़कों पर लोग घंटों से जाम में फंसे हुए हैं। जगह जगह पानी इतना भर गया है कि लोगों को समझ में नहीं आ रहा है कि वो सड़क पर चल रहे हैं या फिर नदियों में उतर गए हैं।